आज के वीडियो में बात करेंगे बिगरोन एल सिरप के बारे में, जिसमें लेवोसिट्रिन 4 mg और मोन्टोलाका 2.5 mg 5 ml के डोज में आता है। यह बायोकेम कंपनी की सिरप है, जिसे डॉक्टर द्वारा बच्चों की निम्न समस्याओं में लिखा जाता है। अक्सर छोटे बच्चों में खांसी, जुकाम, रेडनेस, स्किन प्रॉब्लम, त्वचा पर लाल दाने होना या फिर आंखों में एलर्जी होना या फिर मेडिसिन रिएक्शन होना, इन सभी समस्याओं को सही करने में इस सिरप का इस्तेमाल होता है। 1 साल से 2 साल के बच्चों को 4-4 ml का सुबह शाम डोज, 2 साल से बड़े बच्चों को 5-5 ml का डोज दिया जाता है। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।